दोस्तों, यात्रा करते हुए ऐसी गलती कभी मत करना। ये डाकू बस में घुसकर लड़की को बेहोश कर देता है और इधर इसका दूसरा साथी ड्राइवर को जान से मारने की धमकी देता है। इसके बाद डाकू सब लोगों से पैसा और सारा कीमती सामान लूट लेता है। तभी अचानक लड़की को होश आ जाता और वह कहती है, कौन हो तुम? तो डाकू लड़की का पर्स छुड़ाकर कहता है, सुंदरी तेरा नाम क्या है? लड़की कहती है, मेरा नाम शिवानी है। तभी डाकू तो जोर जोर से रोने लगता है। आखिर डाकू क्यों रो रहा? उसे जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। लेकिन उसके पहले मां की कसम देने वाले लोगों की वीडियो को तो आप भर भर के लाइक करते हो, लेकिन आज देखते हैं कि बिना कसम के कितने लोग वीडियो लाइक करके कमेंट में लव यू मान लिखेंगे। अंत में डाकू बताता है कि मेरी बहन का नाम भी शिवानी था, जो अब इस दुनिया में नहीं है। तभी लड़की कहती है, भैया क्या आप अपने जीजू से मिलोगे? डाकू कहता है, हाँ हाँ जरूर। तभी लड़की कॉल करके इंस्पेक्टर को बुला लेती है। ये देखकर डाकू कहता है, बहन तूने अच्छा रिश्ता निभाया।